कर ले बंदे गौ माता की सेवा, काम तेरे जे यही आएगी, अंत समय प्राण जब छूटे वैतर नहीं पार कराएगी। सत श्री अकाल, सलाम, नमस्ते। टून चैनल ते तुहाडा सारयां दा हार्दिक स्वागत है। मैं हाँ तुहाडा दोस्त ते होस्ट तरनप्रीत सिंह। अज तुहानू असीं एक महान शख्सियत, ऐसे विद्वान नाल मिलाण जा रहे हैं जो कि इन्ना पढ़े लिखे होने के बावजूद भी आफ्टर रिटायरमेंट भी प्रोफेसर रह चुके ने। ओ अपनी तन मन धन दे नाल गौआं दी सेवा कर रहे ने। आओ तुहानू मिलाने हैं प्रोफेसर अश्विनी सियाल जी नाल। ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਰਦਿਕ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਟੂਨ ਚੈਨਲ 'ਤੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗਊਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੋ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਚਿਰ ਤੋਂ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਜੀ? ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਕ੍ਰਿਯ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਈਸ਼ਵਰ ਨੇ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜੀਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਗਊ ਮਾਤਾ ਨਾਲ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਸੇ ਸੇਵਾ ਦੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਆਪਣੀ 2 ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨੌਕਰੀ ਦੀ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਅਵੇਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਸ ਦਾ ਫਾਰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭਰਿਆ। ਹੁਣ ਗਊ ਮਾਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਜੀਵਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ 'ਚ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰਕੇ ਬੜਾ ਆਨੰਦ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਉੱਚੀ ਪੋਸਟ 'ਤੇ ਸੀ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਏ ਹੋ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਫਟਰ ਵੇ ਕਿੱਦਾਂ ਮੈਨੇਜ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ? ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੇਵਾ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਮਨ 'ਚ ਲਗਨ ਜਿਹੜੀ ਲੱਗ ਗਈ ਜੀ, ਔਰ ਇਸੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਨੰਦ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਜੀਵਨ ਦਾ ਅੰਤਿਮ ਉਦੇਸ਼ ਆਨੰਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸੇ ਸੇਵਾ 'ਚ ਆਨੰਦ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨੌਕਰੀ ਕਰਕੇ ਹੋਰ ਕੀ ਲੈਣਾ ਸੀ ਜੀ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਸਾਰਾ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਮੈਨੇਜ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਊ ਕਿਤੇ ਦਿਸਦੀ ਹੈ ਲਾਚਾਰ ਬੇਸਹਾਰਾ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕਿੱਦਾਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਟੀਮ ਵਰਕ ਹੈ, ਕੀ ਹੈ? ਕੁਛ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਗਊ ਮਾਤਾ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜੀਵਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਹਮਦਰਦੀ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਉਹ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਟੈਂਪੂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਨੇ, ਉਹ ਟੈਂਪੂ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਬੁਲਾ ਲਈਦਾ ਅਤੇ ਉਸ ਜੀਵ ਨੂੰ, ਚਾਹੇ ਗਊ ਮਾਤਾ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਡੌਗ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਘੋੜੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰੀਦਾ। ਇਲਾਜ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਸਹੀ ਟਿਕਾਣੇ 'ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਜੇ ਡੌਗ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਡੌਗ ਸ਼ੈਲਟਰ ਦੇ 'ਚ, ਲੁਧਿਆਣੇ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਜਿੱਥੇ ਡੌਗ ਸ਼ੈਲਟਰ 'ਚ ਉਹਦੀ ਕੇਅਰ ਹੋ ਸਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਈਦਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਗਊ ਮਾਤਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਐਸੀ ਗਊਸ਼ਾਲਾ 'ਚ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਰੱਖ ਰਖਾਵ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਈਦਾ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਇੱਕ ਘੋੜੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਦੇ 'ਚ ਭੇਜੀ ਦੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਵੀ ਗੋਡੇ ਸੁੱਜੇ ਦੇ ਸੀ। ਇਹ ਈਸ਼ਵਰ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਰਾ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਬੇਜਵਾਨ ਜਾਨਵਰ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸੇਵਾ ਲਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਹਮੇਸ਼ਾ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਸਪੋਰਟ ਪੂਰਾ ਦੇ ਰਹੇ ਜੀ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਹੈ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਪੋਰਟ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਕਮਲਾ ਨਹਿਰੂ ਕਾਲਜ ਦੇ 'ਚ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਮਤਲਬ ਸਪੋਰਟ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਾ ਕਰ ਪਾਉਂਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਪੂਰਾ ਸਾਥ ਹੈ, ਸਹਿਯੋਗ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਸਪੋਰਟ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਜੀਵਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਦੁਖੀ ਨੇ, ਜ਼ਖਮੀ ਨੇ, ਬਿਮਾਰ ਨੇ, ਲਾਚਾਰ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਜੀਵ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰੱਖੇ ਦੇ ਨੇ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਜਾਂ ਜ਼ਖਮੀ ਨੇ। ਇਸ ਗਊ ਮਾਤਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ 8-10 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। 8 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੋਂ ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਐਕਟਿਵਲੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਗਊ ਮਾਤਾ। ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦਵਾਈਆਂ ਦਾ ਖਰਚਾ, ਜੋ ਵੀ ਚਾਰੇ ਦਾ ਖਰਚਾ, ਰਹਿਣ ਸਹਿਣ ਦਾ ਖਰਚਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਤੁਹਾਡੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦਾ? ਇਹ ਮੇਰੀ ਪੈਨਸ਼ਨ 'ਚੋਂ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਈ 2-4 ਸਾਥੀ ਨੇ, ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਕਰ ਮੇਰੇ 2-3 ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ, ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਿੱਚ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਮੇਰੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ 80% ਹਿੱਸਾ ਜਿਹੜਾ ਲਗਭਗ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਰਚ ਦਿੰਦਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੋਈ ਰੋਕ ਟੋਕ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਰਾਦਰ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਕਰੀ ਜਾਓ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਇੱਥੇ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਰਚਾ ਕਰਕੇ ਆਨੰਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸੁਣਨ ਦੱਸੋ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਲਾਵਾਰਸ, ਕੋਈ ਬੇਜਮਾਨ ਜਾਨਵਰ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਇਨਫੋਰਮ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਹਾਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬੜਾ ਹੀ ਇੱਕ ਮੁੱਖ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਉਸ ਦਾ 2 ਹਿੱਸਿਆਂ 'ਚ ਜਵਾਬ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਇਮੇਜ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤਾ ਕਿ ਲੋਕ ਸਮਝਦੇ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਜੀਵ ਸੇਵਾ 'ਚ ਲੱਗਾ ਦਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਲਗਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਫੋਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਫਲਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜੀ ਇੱਕ ਗਊ ਮਾਤਾ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬੱਛੜਾ ਵਾ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬੋਲਦਾ, ਉੱਥੇ ਘੋੜਾ ਵਾ, ਕੁੱਤਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਨੰਬਰ 2 ਤਾਂ ਬੜੀ ਵਿਚਿੱਤਰ ਔਰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜੀਵ ਨੇ ਨਾ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਆ ਕੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਗਊ ਮਾਤਾ, ਜਿਸ ਦੇ ਕਿ ਉਹ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਗੋਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਸੌਲੀ ਹੋਈ ਦੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਗੋਡਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁੱਜਿਆ ਦਾ। ਉਹ ਗਊ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੱਭਦੇ ਰਹੇ 8-10 ਦਿਨ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਭੀ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਅਚਾਨਕ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਆ ਕੇ ਖੜ੍ਹੀ ਹੋ ਗਈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਚਮਤਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਈਸ਼ਵਰ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜੀਵਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਵਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਦੇਖਦਾ, ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਦੇਖਦਾ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪਕੜ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਥਾ ਯੋਗ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਈਦਾ। ਇਹ ਵੀ ਗਊ ਮਾਤਾ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ
जिहदे रसौली होई दी लाते इहनूं वी ते अज्ज दा पिछा बाहर आया इस नूं वी असीं इक सुरक्षित स्थान ते गऊशाला पहुँचावांगे बड़े चावां नाल मलारां नाल रीझां नाल ते शगनां दे नाल बकायदा उत्थे असीं डोनेशन देंगे इस गौ माता दे लिजाण ते मिठाई वंडी जाएगी हर वारी इदां करीदा जी ते उहदे च बड़ा आनंद महसूस जिवें कि असीं सुणिया कि तुसीं विदेश विच वी पढ़ांदे रहे हो उस बारे थोड़ा सानूं चानना पाओ विदेश विच मैं पहली बारी ईरान दे विच गया सी एज ए लैक्चरर ते उहदे बाद मैं एक सैशन पढ़ा के वापस आ गया ते हुण 2007 दे विच मैनूं यूनिवर्सिटी लैवल दे उत्ते एसोसीएट प्रोफेसर दे तौर ते उत्थे लिजाया गया उत्थे वी मैं एक सैशन लगा के आ गया क्योंकि मेरा उत्थे मकसद जिहड़ा लंबे समय लई या किसी भी विदेश दे विच लंबे समय लई रहना नहीं सी मेरा मकसद सी अपने देश च आ के अपने बेजुबानां दी सेवा करनी ते मैं उत्थे थोड़े समय लई गया सी उहदे बाद मैं इत्थे फिर वापस आ गया ते ईश्वर मेरे कोलों इह सेवा करवा रहा है नहीं तां कोई इंसान जो विदेश जांदा तो पिछे दा घट ही सोच जांदा है उह गां फ्यूचर सोच जांदा है तुसीं गां नहीं सोचिया वी विदेश छड्ड के इंडिया बेहतर समझा वी इत्थे मैं अपने गऊआं दी सेवा करनी इत्थे फ्यूचर शब्द जिहड़ा है हर एक व्यक्ति दे लई अलग अलग जिहड़ी आ उहदी संभावना हुंदी है बहुते लोग फ्यूचर नूं डालर इकट्ठे करन दे नाल ते पैसे दा संग्रह करन दे नाल ते सुख सुविधावां नूं लैण दे नाल ही फ्यूचर नूं सिक्योर समझदे ने मैं समझदा फ्यूचर तुहाडा अपने आत्मिक आनंद च है ते आनंद जिहड़ा उह सेवा तों बिना नहीं है क्योंकि स्वामी शरणानंद जी महाराज दा इक्को शब्द जिहड़े ने कि अपने निकटवर्ती प्राणी मात्र की क्रियात्मक रूप से यथा संभव सेवा ही प्रभु की पूजा है तो ये पूजा मैनू अपने देश दे विच ज़्यादा वधिया लगी कि मैं अपने देश दे दुखी जीवां दी जख्मी जीवां दी पूजा कर सकां इस तो वड्डा मेरा सुभाग कोई नहीं हो सकता बाकी जिहड़ा सुख सुविधावां दा संचय करना जिहड़ा है वह मेरी नज़र दे विच कोई फ्यूचर नूं सिक्योर करने वाली गल नहीं फ्यूचर अपने कर्मां दे नाल जिहड़ा है सदकर्मां दे नाल उस दे नाल साडा फ्यूचर बनता है जिवें कि एज ए प्रोफेसर स्टूडेंट अपने टीचर प्रोफेसर को बहुत कुछ सीखते हैं तो स्टूडेंट तुहाडे सपोर्ट होई है कभी बिल्कुल जी मेरे कई स्टूडेंट्स जिहड़े ने उन्होंने मेरे सेवा भाव तो प्रेरित हो के आप भी बड़ी सेवा की और कर भी रहे हैं मेरे एक स्टूडेंट डी पी वार ने इस वेले एक यूनिवर्सिटी सिरसा जिहड़ी है उहदे विच डीन की उपाधि के उत्ते सुशोभित ने वो हज़ारां रुपये मैनू मदद कर भी चुके ने ते गां भी करते रहिंदे इस तरह मेरे एक होर स्टूडेंट ने हरजेश कुमार वो भी मतलब लुधियाने तो मैनू सेवा भेजते रहेंगे ने तो गाए बगाए मेरे जिहड़े विद्यार्थी ने जदों उन्हां नूं मेरे प्रोजेक्ट्स के बारे वट्सअप तो या किसी तरह नाल ही पता लगता तो वो अपने आप ही कंट्रीब्यूशन मेरे खाते च पा देंगे ने मैं हालांकि किसी कोलों ना कदे पैसा मंगिया तो ना मैं मंगना चाहता हाँ हाँ ये जरूर है मदद करन लई इन्हां जीवां दी मदद करन लई कोई सानू दवाइयां लै देवे इन्हां सारे जानवर दा इलाज कराना पैंदा है जदों फिर डाक्टरां दी लोड़ पैंदी है टीम वर्क दी लोड़ पैंदी है ये सारा किद्दां अरेंज करदे हो ये तीन चार डॉक्टर्स जिहड़े ने जी वो मैं अपने पैनल दे उत्ते रखे दे ने ते उन्हां नूं फोन करीदा वो बड़े खुशी खुशी जिहड़ा वा हाज़र हो जांदे ने ते जो तिल फुल मेरे कोलों भेट हुंदा मैं उन्हां नूं भेटा भी दिंदा मैं ते नंबर दो ते रह गई गल टीम वर्क हाँ कुछ एक पांच सत्त लोग इहो जिहे हैगे ने जिहड़े गऊ प्रेमी ने जीव प्रेमी ने उहनां नूं फोन करीदा वो आ जांदे ने ते उस जख्मी जीव नूं लाचार जीव नूं चुक्कण च ते सही टिकाणे लिजाण च मेरी मदद करदे ने बाकी दवाइयां दा खर्चा है इन्हां दी रोज़ खुराक दा खर्चा है रोज़ इन्हां नूं चारा देना पैंदा जिहड़े बीमार जीव ने जिहड़े मतलब लाचार ने जिन्हां दी हड्डी टुटी है उहनां नूं मिनरल मिक्सचर भी स्पैशल लिया के देना पैंदा वै ये मुख्य तौर पर मेरी अपनी पैनशन दे विच्चों ही मैं मतलब खर्चा करदा मेरी 80% पैनशन जिहड़ी है वह इन्हां जीवां दी सेवा ते लग जांदी है बाकी जिस तरह मैं पहलों भी दस्या कि ये मेरे कुछ सहयोगी मेरे विद्यार्थी ने कुछ होर लोग ने जिहड़े कदे कदे विच अपना सहयोग करदे रहिंदे कदी तुहानूं सरकार वल्लों कोई सहयोग मिलिया कि नहीं जी नहीं जी सरकार वालों मैनू कोई सहयोग नहीं मिले जी कोई सहयोग नहीं हाँ जी ठीक है जाने कि तुहाडे स्टूडेंट तुहाडे टीम वर्क जां तुहाडे आस पास रहने वाले उन्हां दा सहयोग है तो साडे जिहड़े सुनने वाले ने जां तुहाडे स्टूडेंट ने जां कोई भी ने जे तुहाडा कोई सहयोग करना चाहते हो तो तुहानूं किद्दां मिलन देखो जी मैनू पैसे की कदे भी दरकार नहीं रही ना मैं पैसा चाहता ही हाँ पर इन्हां जीवां ने देखो रोज़ चारा खाना मैं सानू कोई चारा लैके दे दिया करन सानू कोई जिहड़ियां दवाइयां जिदा लगदियां ने इन्हां दे लई उह दवाइयां लैके दे देन पट्टियां रूह कोई बीटाडीन ये चीज़ां लैके दे देन जिहड़े जीवां दी हड्डी टुट जांदी उहनां नूं मिनरल मिक्सचर पाणा पैंदा उह लै देन कोई छान बूरा लै देन ते इस तरह नाल सानू मतलब चीज़ लै देन
इन्हां जीवां दे वास्ते कोई सानू मतलब इन्हां दे लई जिहड़ी चीज़ भी यूजफुल है वह लै दें, दवाइया ने, खुराक है, पैसे की मैनू कोई जरूरत नहीं। सहयोगी सज्जन जाने की तुहानू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं? हाँ जी हाँ जी, वो मेरे वट्सएप नंबर के उत्ते मैनू संपर्क कर सकते हैं जी, तो उत्थे मैं उन्होंने रिक्वायरमेंट दस देंगा कि फलानी जगह सानू चारे की जरूरत है, इस जीवां नू साडे जिहड़ी है वह खाने की जरूरत है, दवाइया की लोड़ है, इत्थे इह चीज़ सर्दियों जिद्दां असीं तरपालां लाने हैं इन्हां नू ठंड तो बचाने लई, तो गर्मियों में भी इन्हां नू स्पैशल जिहड़ा वा कोई छान पूरा कोई मक्की का जिहड़ा अचार है कई कुछ इन्हां नू दिंदे, वह सानू प्रोवाइड करवा दिया करन, ते पैसा मैनू लैण दी कोई जरूरत नहीं। साडे सुणन वाले अपना नंबर शेयर कर दिओ तां कि उह तुहाडे तक पहुँच कर सकन। हाँ जी, वो मेरे वट्सएप नंबर पर मैनू हैलो करके पुछ सकते हैं कि कहड़ी रिक्वायरमेंट अजकल चल रही है, तो मेरा नंबर है जी 9779549945। एक बार फिर रिपीट कर देना जी, 9779549945, यही नंबर मेरा वट्सएप नंबर है, इस दे उत्ते हैलो करके जय श्री कृष्णा सत श्री अकाल कह के मैनू पुछ सकदे कि अजकल कहड़ी चीज़ की जरूरत है। असी जदों जीवां नू चुकदे थलदे आ कई बार JCB मशीन का खर्चा आंदा, टैंपो का खर्चा आ जांदा, इन्हां दी खुराक का खर्चा, दवाइयां का खर्चा, चारे का खर्चा, वह सारा सानू प्रोवाइड करवा सकते हैं, तो इस महायग च अपनी भी उहती पा सकते हैं, अपना जन्म सफल कर सकते हैं जीव सेवा नू करके। साडे लई सारे जीव एक बराबर ने, चाहे कुत्ता वै, चाहे कां है, चाहे घोड़ा वै, चाहे गां है, असी सब की सेवा देच मैं विश्वास रखता। जो कोई बेजमान जानवर तुहानू मिलता है किसी जख्मी हालत च, बीमार हालत च, तो तुसी उहदे फिर इलाज नू कित्थे लैके जांदे हो? देखो जी, वह जानवर नू जां ते शहर दे विच किसी का तरला मार के ते उस दी जगह दे उत्ते रख के उहदा इलाज किया जाता, जिस तरह के इत्थे हुण असी है इस स्थान दे उत्ते तीन जानवर जिहड़े ने वह जख्मी बीमार जिहड़े रखे दे है, एक इत्थे लोकल किसी गऊशाला च भी रख्या दा। जेकर किसी जख्मी लाचार या हड्डी टुटी हुए जानवर नू गऊ माता वा कोई भी है उसनू अद्धा क दिन रखना होए, कुछ घंटे रखना होए, तो उसनू मैं अपने घर के मोहरे भी उहदा इलाज कर लैंदा वा, टीका टूका लवा के फिर उस वेले ही उसनू टैंपू च बिठा के ते इत्थों लै जाईदा, ते नहीं ते कोई लोकल स्थान जिथे दो चार दिन दे लई रखना होए, जिद्दां असीं इत्थे आ तीन गाइयां नू रख्या दा, एक गऊ माता नू शहर दी, एक लोकल गऊशाला च रख्या दा, ते नंबर तीन दे उत्ते जिहड़ा जानवर बहुत क्रिटिकल हुंदा उस नू पकड़न तो बाद तुरंत जिहड़ा टैंपू च बिठा के ते लुधियाणे दी जिहड़ी यूनिवर्सिटी च लै जाईदा, उत्थों उहदा प्लस्तर लगवा के जां उहदा ट्रीटमेंट करा के, ते दिलावरपुर जिहड़ी है इक सरकारी गऊशाला उहनां ने सानू बड़ा सहयोग दित्ता दा, उत्थे असीं उहनां जानवरां नू पहुँचा दिंदे आ, वो उत्थे बड़ी उहदी केयर करदे ने, ते उत्थे असीं उस जानवर दे रख रखाव लई उहनां दा सहयोग भी जिहड़ा करीदा वा, उहनां नू डोनेशन दे दी दी है ताकि वह जानवर दा रख रखाव कर सकन, दवाइयां उहनां नू दे दी दियां ने, ते इस तरह नाल साडा ईश्वर जिहड़ा है काम करा रहा है। बाकी प्रशासन वालों सानू कोई जगह नहीं मिली, मैं प्रशासन नू मतलब अप्रोच भी की सी म्युनसिपल कारपोरेशन नू, ते ये कहिंदे ने कि साडे कोल एक इंच जगह भी नहीं है इहो जे किसे काम लई, हालांकि ये गल मनन योग नहीं है क्योंकि हर शहर दे विच चरागाहां हैगियां ने, ते असी लोग अपने जीवां नू लै के इधर उधर रोल खोल के इहनां दा जिद्दां भी इलाज करा रहे हाँ। ਜਾਣੀ ਕਿ ਆਫਟਰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ ਸਹੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਫਿਰ ਉਸਨੂੰ ਉਹਦੀ ਸਹੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ, ਔਰ ਸਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਉਹ ਗਊ ਵੰਸ਼ ਦਾ ਸਥਾਨ ਹੈ ਗੋਬਿੰਦ ਗਊ ਧਾਮ ਦਿਲਾਵਰਪੁਰ, ਉਹ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰੀ ਗਊਸ਼ਾਲਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੱਤਾ, ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਗਾਈਆਂ ਬੱਛੜੇ ਬੌਲਦ ਲੈ ਕੇ ਗਏ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਹਿਯੋਗ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਤੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਅਪੀਲ, ਕੋਈ ਸਹਿਯੋਗ? मैं ये पुरजोर अपील करना चाहना कि सानू किसी भी जख्मी जीव नू या बीमार लाचार जीव नू सब तो ज़्यादा समस्या आती है उन्हें रखिए कितने, क्योंकि शहर के विच भी हुण सानू जिहड़ा स्थान मिलना बड़ा मुश्किल हो गया वै, तो स्थान की प्रॉब्लम है, जे कोई सस्ते रेट पर कोई वाजिब रेट पर सानू कोई जगह इदा की मिल सके, या कोई दानी सज्जन अपने वालों कोई जगह देने दे विच सहयोग कर सकन, जिथे असी इन्हां जख्मी जीवों का सहयोग जिहड़ा इलाज कर लईए, इलाज करन तो बाद इन्हां नू इन्हां दे टिकाणे पहुँचाइए, वह सब तो वड्डा उन्हां दा सहयोग होएगा जे कोई दानी सज्जन सानू जगह जिहड़ी प्रोवाइड करवा सकन। सुनन वालों दो लाइना। बिल्कुल जी, मैं ये कहना चाहना वा कि लोगों के जीवों के प्रति जागृति बहुत घट है, जेड़े जीव बोल नहीं सकते उन्होंने प्रति बहुत हमदर्दी की घाट है, तो मैं ये गोपाल दास बटालवी दाइना के नाल ही ये अपना संदेश देना चाहवागा कि लखां देवियां छिणक के तेल सिर ते लाइया अगां पर कौम ना जाग सकी, तो लखां देवियां रस्सियां वट गल पाइया फाइया
पर कौम ना जाग सकी। वो लखां मापियां खा लिया जहर कातिल मार ढाइयां पर कौम ना जाग सकी। लखां बुचड़ां मारियां खुद हथीं कपला गऊआं पर कौम ना जाग सकी। साडे लोकां च जागृति नहीं है इन्हां बेजुबानां दे प्रति, इन्हां दे दुखां दे प्रति संवेदना नहीं है। तो मैं यही कहना चाहना कि संवेदना पैदा करो, इन्हां जीवां दी सेवा करो, यही जीव तुहानूं जिहड़ा तुहाडा कल्याण करन दे विच मदद देणगे। तुहाडा बहुत बहुत दिलों धन्यवाद जो तुसीं साडे टून चैनल ते कीमती समां कढ़िया, धन्यवाद। ये जानवर बेजुबान है मगर सहारा तो इन्हें भी चाहिए। सो ये बेजुबान जानवरों नूं इदां दे सहारा देने वाले प्रोफेसर अश्विनी सियाल जी वर्गे इंसान हर शहर हर पिंड हर कस्बे पूरे इंडिया च होण ताइयों कुछ हो सकता है जी। सारिया का धन्यवाद है। सो साडी इस वीडियो नूं लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, क्योंकि ताडा लाइक शेयर कमेंट साडे लई बहुत जरूरी है। धन्यवाद।